सो हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले ऑटोमेटिक चिकन फार्मिंग माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन। तो उसके लिए आपको इतनी इतनी चीज़ चाहिए, ठीक है। तो आपको ले लेने हैं और एक ऑब्जर्वर लेके आपको इस तरह लगा देना है। और गलती से लग गया तो इस तरह आपको ऑब्जर्वर लगा देना है। पीछे की साइड लगाना है रेड स्टोन, ऐसे रेड स्टोन लगाना है। यहाँ पे एक रेड स्टोन रिपीटर, और ये गलती से नहीं, हाँ गलती से लग गए, जो भी हो। फिर आपको चाहिए एक डिस्पेंसर और उसका मुंह आगे की तरफ होना चाहिए, दोनों का मुंह आगे की तरफ, ठीक है। इसका एक स्टॉप करने का भी होता है, जो कि वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, इसलिए लास्ट तक देखिए। अब इस सामान की कोई ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको रख देता हूँ वापिस। अब हमको चाहिए जितना भी सामान हो सब ले लो। स्लैब, ग्लास, लावा बकेट, हॉपर, चेस्ट, कारपेट्स एंड लीवर का काम लास्ट में बताऊंगा आपको। हिली अभी रहने देते हैं, ठीक है। तो आपको लगा देना है एक कोबल स्टोन स्लैब मुँह और डिस्पेंसर के मुँह के सामने। फिर इस तरह से ग्लास लगा देने हैं। पीछे के साइड नहीं लगाना, वहाँ हॉपर आएगा इसलिए। तो ठीक है, 2 ब्लॉक तक ग्लास लगाने हैं। और होपर आपको जितने ब्लॉक तक ऊपर लगाने हो लगा सकते हो। और थोड़ा मोबाइल लैग कर रहा है तो इग्नोर करना, ठीक है। तो इस तरह आपको होपर कर देना है, ठीक है। तो मतलब एक सब अटैच होने चाहिए एक दूसरे के साथ। बाकी कुछ बोलने के लिए है नहीं तो नहीं बोल रहा। तो हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर देना, ठीक है। अब हमको लावा की बकेट लेके यहाँ ऊपर डाल देनी है, नीचे नहीं डालनी, कोबलस्टोन के ऊपर डाल देनी है इस तरह से, ठीक है। और अब कारपेट लगा देनी है ऊपर, ठीक है। कोई भी कलर के ले सकते हो, मैंने लाइम कलर की ली है, तो ठीक है। इस तरह से लगा देना है। और फिर चारों साइड ग्लास लगा देने हैं। अरे ठीक है, आप पीछे के बैकग्राउंड के म्यूजिक को एंजॉय कीजिए, क्योंकि खामोखा में कुछ नहीं बोल रहा। मेरी वॉइस को भी इग्नोर करना। एंड इस तरह से ऊपर ऊपर लगा देने हैं। ये एक ब्लॉक तक ऊपर हो तो भी चलेगा, क्योंकि चिकन की हाइट भी एक होती है, मतलब एक ब्लॉक जितनी, ठीक है। ठीक इस तरह से लगा देना है। और अगर आप सर्वाइवल मोड में खेल रहे हो तो इस तरह से एक स्टेयर जैसा कर देना है, जिससे कि आप चिकन को ला सको ऊपर तक। तो मैंने इस तरह से कर दिया है। अब यहाँ तो मैंने मॉब स्पॉनिंग ऑफ की है, तो मतलब वो लेना पड़ेगा स्पॉन वाला, एंड ले लेते हैं, ठीक है। ठीक है, तो इस तरह से आपको ऊपर चढ़ जाना, वो भी साथ में चढ़ जाएगी। बाकी 3-4 जितने भी हो ऐसे ला देना। और अभी तो ये एक ही है, तो मैं मतलब सर्वाइवल में नहीं हूँ, तो मैं इसका यूज़ कर लूँगा। और ग्लास से बंद कर देना है बाद में जल्दी से, ये भाग ना जाए। और ऐसे स्पॉन कर देने हैं बहुत सारे। मैं अभी थोड़ी ही कर रहा हूँ दिखाने के लिए, बहुत सारे स्पॉन कर देनी है। तो इस तरह से फिर आपको सबको खिलाना जरूर है, क्योंकि तभी वो एग देगी।
ठीक है, तो मुझे अभी बुखार है तो ये आवाज़ ऐसी हो गई है, तो इग्नोर करना। और सबको आई थिंक खिला दिया है मैंने, तो ठीक है। इस तरह से फिर ग्लास से ऊपर का पैक कर देना है। मैंने 2 ब्लॉक की चाय रखी है, आप जितना मर्जी रख सकते हो, ठीक है। मैं तो बोलता 2 ब्लॉक तक ही रखना चलेगा आराम से। और ठीक है, तो जल्दी से इसको पैक कर देते हैं और नीचे की स्टेयर्स भी तोड़ देते हैं। और मैंने इस वीडियो में 100 रुपये का रेडमी कोड का गिव अवे रखा है, तो कमेंट कर देना आप कहाँ से हो, ठीक है। कोई एक लकी विनर को मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, वहाँ मैं दूंगा, ठीक है। और यहाँ ऊपर से आएगी एक ये फोड़ देगा इस तरह से। और अपन को यहाँ चेस्ट लगाने बाकी है, तो ये वापस ले लेता हूँ। तो अभी तो मेरे पास एग नहीं आए क्योंकि बहुत देर लगती है एग आने में, तो तब तक ये मतलब आपको वेट करना है थोड़ी देर के लिए। 20 मिनट्स में तो एग आने स्टार्ट हो जाएगी। फिर वो बड़े हो गए, जब भी बड़े हो गए तब यहाँ से मर जाएंगे जल के, ठीक है। तो ये जो कोबलस्टोन था उसके एग्जैक्ट नीचे 2 ब्लॉक को तोड़ देने हैं और चेस्ट लगा के ऊपर लगा देना है, ठीक है। इसका मुंह चेस्ट पे होना चाहिए। और फिर देखो ना, आपको फेदर प्लस समझ गई होगी क्या चिकन मिलेगी। देखो सबका फार्म रेडी है गाइस। थोड़ी देर वेट करना है क्योंकि ये तो क्रिएटिव मोड ही इसलिए ऐसा हो रहा है। बाकी माइनक्राफ्ट और फ्री फायर से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और लीवर का जो यूज़ था वो आपको साइड में जाके यहाँ लीवर लगा देना है, और जैसे आप लीवर को तो ये ऑफ हो जाएगा, इससे आपको आवाज़ नहीं आएगी खामों। और जब आप स्टार्ट करोगे तब स्टार्ट भी हो जाएगा। ये मैंने खुद का पैटर्न बनाया है, तो प्लीज़ लाइक कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। मिलते हैं तब तक के लिए, गुड बाय एंड टेक केयर।